वेलकम बैक डियर स्टूडेंट्स, हमारा टाइपिंग टेस्ट जारी है। जी बेटा आप अपना तारुफ करवा दें। मोहम्मद फरहान। मोहम्मद फरहान दूसरा टेस्ट है कि पहला टेस्ट है? उम्रो है, ठीक है जी। अच्छा एक क्वेश्चन आपसे पूछना है, आप हमें ये बताएं कि कंप्यूटर किसने इन्वेंट किया है? चार्ल्स बेबल। ठीक है, शाबाश। ठीक है बेटा टाइप करना शुरू करें। वेरी गुड। हाँ जी शाबाश। स्कोर है 42, थोड़ा नीचे करें। यस जी 42। ठीक है बेटा शाबाश। आपका पहला ही टेस्ट था, इस हिसाब से आपके 40 से ऊपर 50 से कम, तो आपको 25 में से 20 नंबर दिए जा रहे हैं। थैंक यू, थैंक यू।